हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त दीपक प्रजापति एक बार फिर से आप लोगों का दीपक फार्माजोन में स्वागत है। हमने लास्ट वीडियो में बात की थी प्रोडक्टिव कफ के बारे में, प्रोडक्टिव कफ के काज के बारे में, प्रोडक्टिव कफ में यूज होने वाले कफ सिरप के बारे में, उसके डोज, साइड इफ़ेक्ट के बारे में हमने बात की थी। आज हम बात करेंगे ड्राई कफ क्या है, ड्राई कफ के काज क्या हैं, ड्राई कफ में कौन सा कफ सिरप यूजफुल है और उसका डोज क्या होना चाहिए, उसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं। तो चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। ड्राई कप प्रोड्यूस लिटिल म्यूकस और नो म्यूकस। ड्राई कप जो होता है वो लिटिल म्यूकस प्रोड्यूस करता है या म्यूकस नहीं प्रोड्यूस करता। ड्राई कप आर आल्सो नोन एज नॉन प्रोडक्टिव कप। ड्राई कप को हम नॉन प्रोडक्टिव कप भी कहते हैं। और इसके काज की बात करें तो ड्राई कप के जो काज हैं ये देखिए वायरल इन्फेक्शन से भी हो सकता है, इसके बाद एलर्जी से भी हो सकता है। एलर्जी जैसे हमें डस्ट से हो सकती है, फ्यूम से हो सकती है, या वर्किंग एरिया में केमिकल से भी हो सकती है, जिससे कि हमें ड्राई कफ हो सकता है। और अस्थमा भी इसका एक कारण है। और दूसरी बात, कोई ऑब्जेक्ट है हम इनहेल कर लिए, हमारा जो है कि एयरवे ब्लॉक हो गया तो भी हमें ड्राई कफ हो सकता है। और इसमें ड्राई कप में जो कफ सिरप यूज होता है वो सप्रेसेंट कफ सिरप होता है। और ये मार्केट में फेंसेडिल डीएक्स और बैन कैरी नाम से ईजली अवेलेबल है। और ये जो कफ सिरप होता है ईच 5 ml डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन 10 mg। और ये जो कफ सिरप हैं ईच 5 ml डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन 10 mg, फेनिलफ्राइन 5 mg और क्लोरफेनाइरामीन मैलिएट 2 mg कंटेन करते हैं। या आइए बात कर लेते हैं डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन की। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन जो होता है ये कफ सप्रेसेंट होता है। क्लोरफेनाइरामीन मैलिएट जो है ये एंटी हिस्टामीन है। ये जो है कि हमें एलर्जिक सिम्टम्स और है फीवर से रिलीफ दिलवाता है। और फेनिलफ्राइन जो है ये नेजल ब्लॉकेज जो है उससे रिलीफ दिलवाता है। और इसके डोज की बात करें तो इसका डोज जो है एडल्ट में 5 से 10 ml तीनों टाइम दिया जाता है। और इसका साइड इफ़ेक्ट जो है ब्लू रेड विजन, कन्फ्यूजन, हेडेक, नाउसिया। ब्लू रेड विजन जो होता है ये आँखों का धुंधलापन, ये ब्लू रेड विजन होता है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।